नमस्कार। आज हम आपको नाड़ी योगा के माध्यम से 4 आसान घरेलू नुस्खे बताएंगे जो स्पेशल नीड्स के बच्चों के लिए और बाकी बच्चों के लिए भी कारगर साबित होंगे। पहला नुस्खा ये है, जब भी आप नाड़ी योगा का ट्रीटमेंट देते हैं बच्चों को, तो बच्चों को थोड़ा गर्म पानी में रखें 15 मिनट तक। ध्यान रखें पानी ज़्यादा गर्म ना हो। उसके बाद जब आप ट्रीटमेंट देंगे तो बच्चे की बॉडी में फ्लेक्सिबिलिटी होगी, तो उससे ट्रीटमेंट देने में आसानी होगी। दूसरा नुस्खा ये है, अगर आप बच्चे के नाक में 2 बूंद शुद्ध घी की डालेंगे तो बच्चा बार बार बीमार नहीं होता है। और तीसरा ये, अगर बच्चा ऐसा है जिसको कोल्ड और कफ बार बार होता रहता है, तो उसकी नाक में भी अगर आप 2 बूंद शुद्ध सरसों का तेल डालेंगे, ऐसा करने से जुकाम बुखार नहीं होगा। खासकर ये सर्दियों में भी काफ़ी लाभदायक होता है। चौथा नुस्खा ये है, अगर बच्चा रात में दांत पीसता है तो या तो उसको कैल्शियम की कमी है या बच्चों के पेट में कीड़े हैं। उसके लिए फॉलिक एसिड, कैल्शियम A to Z सिरप बच्चों को समय अनुसार देते रहें। अब हम आपसे निवेदन करना चाहते हैं, अगर आपके पास भी कुछ ऐसे नुस्खे हैं जो आपने आजमाए हो तो वो कमेंट बॉक्स में शेयर करें। इससे ज़्यादा से ज़्यादा पेरेंट्स को हेल्प मिलेगी और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों की आप हेल्प कर सकेंगे। धन्यवाद। नाड़ी योगा में जुड़े रहने के लिए आपका हार्दिक धन्यवाद।